देख भाई, इस बार पटाखे की आवाज से पूरा गांव हिल जाना चाहिए, ऐसा पटाखा फुटाएंगे, ठीक है? तू अभी पकड़ के रखना, भाग जाना घर में, अरे भाग अरे आना, तू क्या कर रहा है? अरे भाई मेरे हाथ से टूट नहीं रहा है यार, ये मुझे इसे पकड़ना पड़ेगा। अरे भाई छूट गया, अब लग रहा है मुझे बाहर जाना पड़ेगा, अभी गेट को लगा देता हूँ, पूरा गाँव आज हिल जाएगा। अरे भाई देख, कहाँ गया भाई तू? अरे अरे मुझे चला दिया तूने, सॉरी भाई सॉरी, मुझे पता नहीं था तुम घर के अंदर घुसे हो यार। छोटे तू पकड़, जल्दी से लोड कर देता हूँ मैं इसे, ये देख सारे लोड कर दूंगा एक ही बार में। छोटे तू ये क्या कर रहा है? अरे भाई तुझे मैं देखा नहीं यार, अरे इसे जल्दी ढोल देने में बाहर ले जाना पड़ेगा। अरे ये क्या यार, ये इतना भारी कैसे हो गया? अरे मैं हूँ, मेरे गांड में तूने घुस दिया, इसे देख बढ़िया।